नमस्कार मित्रों, जय श्री राम। एक बार फिर से आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। आज हम आपको एक नई जड़ी बूटी के बारे में बता रहे हैं। ये देखिए, हमारे इर्द गिर्द बहुत सी दवाएं पाई जाती है जिससे हम स्वास्थ्य लाभ कर सकते हैं, लेकिन आज हम अपने ही ऋषि महर्षियों का ज्ञान भूलकर दुख पा रहे हैं। आइए प्रकृति से जुड़िए, जानते हैं आज की इस औषधि के बारे में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, जानकार लोग तो पहचान गए होंगे। आपके लिए बता दूं, इसको हमारी तरफ बेल बैंगनी बोलते हैं और आयुर्वेद में इसको छोटी कटेरी के नाम से जानते हैं। ये देख पा रहे हैं, जैसे इसके बैंगनी कलर के फूल आते हैं और छोटे छोटे फल भी आते हैं। ये देखिए, इसकी पहचान कर लीजिए। दिसंबर जनवरी के महीने में खूब लगभग सभी जगह पाई जाती है ये। तो अब इसके उपयोग के बारे में बात करते हैं। इसका मुख्य उपयोग जीर्ण, श्वास, काश, सर्दी, जुकाम इसमें प्रयोग किया जाता है। आप चाहो तो इसके स्वरस को निकाल सको तो बहुत ही उत्तम है। इसका स्वरस को निकाल के बराबर मात्रा में शहद मिला के 1-2 चम्मच पी लीजिए। सर्दी, जुकाम, श्वास, काश धीरे धीरे बिल्कुल मिट जाएंगे। पुराने श्वास काश के लिए ये अमृत के समान औषधि है। जो किन्हीं औषधियों से नहीं मिट रहा हो, वो एक तो ये छोटी कटोरी और एक अड़ूसा, जिसको वासा भी बोलते हैं, जिसको मैं पिछले वीडियो में परिचय दे चुका हूँ। आप चाहो तो हमारे चैनल पे जाके देख सकते हो। 12 महीने ये गिली नहीं मिल सकती है, तो आप चाहो तो इसके टुकड़े टुकड़े करके छोटे छोटे काट पीट के सुखा कर चूर्ण कर लीजिए। समान मात्रा में अड़ूसा का चूर्ण भी इसमें मिला लीजिए। फिर इसका 1 चम्मच भर लीजिए, काढ़ा बनाइए। चौथाई रहने पर छान के पीजिए आराम से। चाहो तो इसमें शहद भी मिला के प्रयोग कर सकते हैं। निरंतर दोनों समय प्रयोग करते रहिए। 2-3 महीने में पुराना से पुराना श्वास काश भी मिट जाएगा। बाकी पुराने श्वास काश की एलोपैथी में शायद ही कोई दवाई हो। हाँ, वो कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल उसको क्योर नहीं कर सकते हैं। कुछ समय के लिए राहत मिल सकती है, लेकिन हमारी इन जड़ी बूटियों से आप चाहो तो सदा के लिए रोग से छुटकारा पा सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। कोई मन में सवाल हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। देखते रहिए हमारी वीडियो को। पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नई नई जानकारी हम लाते रहेंगे। जय श्री राम, नमस्कार।